हाय गाइस, अच्छा बाथरूम काम कराने के लिए देखिए कितना बेहतरीन काम करके हम लोग दिए हैं। और ये देखिए टेबल टॉप है, कंसीड है, स्पॉट जिस हो गया। और इसके नीचे बोतल ड्रेप लगा दिए हैं कि उसमें और भी बढ़िया लुक आ रहा है। ये देखिए अपना रिमलेक्स कलर में है, ब्लैक कलर में है WC। और इस ये जो 4 इंच का बाहर दिख रहा है ग्रेनाइट का पट्टी लगा है, काफ़ी बढ़िया शानदार लुक में है।